A very, very good evening, friends. I'm so happy to introduce two immensely talented women today, talented ladies, I should say, who will be in conversation on the book Meghna, written by Devika Das, and Ruchita Kazaria will be in conversation with her. Before I hand over the session to Ruchita, I'll quickly introduce the two ladies to you. Devika Das is an award-winning author and actor. She pursues her passion for writing and theater in Hyderabad. Her title, The Mind Game, is a national bestseller and is now available at bookstores in London. She has recently published a Hindi short story, which we are going to discuss very shortly, called Meghna, with Blue Rose Publishers. She has won the National Award for Short Films, Waterman, and The Silent Voice, directed by Anshul Sinha. She has also been invited as a speaker for many national literary festivals, TED circles, and also judged several literary competitions organized by schools and colleges. Currently, Devika is working as a content strategist for an IT company in Hyderabad. A very, very, very warm welcome, Devika, and what a lovely way to start the New Year's at the Readers and Writers Club, and wish you all the best for the next hour. Thank you. We have another extremely talented and fearless lady, Ruchita Kazaria, who will be in conversation with the author, Devika. Ruchita is from Kolkata. She is a poet, writing activism and peace poems in Hindustani and English. She is also a peace activist between India and Pakistan, with Aman Ki Asha and Pakistan-India People's Forum for Peace and Democracy. As a social communicator, Ruchita talks about community and civil issues like organized crime, intimate terrorism, communal violence, hate and mongering, and allied at national enclaves, television and universities alike. She's also a recognized counselor for sex communication and appreciation. Ruchita, thank you so much. We really look forward to you moderating this session and wish you all the very best. And it's all yours now. Thank you. Thank you, Mona. Thank you. Hello, Devika. Hello. So good evening. Yeah. Good evening, everybody. Namaste, salam, and to the wonderful audience. Thank you so much for coming today, for joining us here. I promise the session's going to be lucid. I promise it to be exciting and impromptu. And I wanted to share a little bit of information, which is very interesting. And, you know, it's like a huge coincidence. So I believe in these things. So I'm sharing it with you that today, you know, this entire month, which began from day before yesterday, according to the Panchang. So we have entered the Magh Nakshatra, which is also called the Magha Nakshatra, in the month of Magh. So it's a month of Magh, and today is the Magha Nakshatra. And we are discussing about a book which is called Meghna. And it could not have been more surreal. Believe me, it couldn't have been more surreal. So, Devika ji, welcome to the forum. We are here on a very, very auspicious day. You've dedicated the book to your parents. I'm dedicating today's evening, aaj ki sham, pitro ke naam, aaj ki sham, ancestors ke naam, aaj ki sham, hamare audience ke naam. Dhanyavaad, Ruchita ji. Aur बहुत अच्छा लगा आपने आपका इंट्रोडक्शन बहुत ही अच्छा था एंड आई फील ऑनर्ड दैट आई एम टॉकिंग टू यू ऑन दिस ऑस्पिशियस डे सो नो इट्स अ ब्यूटीफुल डे इट्स अ ब्यूटीफुल डे एंड आई आल्सो वांटेड टू से अ वेरी बिग थैंक यू एंड आई वांटेड टू एक्नॉलेज
the beautiful cover, you know, of the book, which I have right here. Is this so visible? Yes. Yes. So this book cover has been designed by Mr. Gandhi, Mr. Chintan Gandhi. And it's beautiful because I'm bringing it closer to the camera. If you can notice this, you know, these drawings which look like, you know, more pankhiya. What do you feel, Devika ji? Doesn't it look like more pankhi? Definitely. Yes. And, it does. And Chintan has put, he's a dear friend of mine. And he has put a lot of thought. When I shared my manuscript with him and उन्होंने जब कहानी पढ़ी उन्होंने तुरंत ये डिजाइन करीब दो दिन में तैयार करके दे दी मुझे तो बहुत अच्छा no, it's wonderful. It's wonderful क्योंकि इतनी खूबसूरत डिजाइन है कि अपने आप आकर्षित करती है you know it's a beautiful design so my regards to Chintan Gandhi ji please convey my message to him I'm sure everybody in the audience has also liked it. Sure, I'll do. And now that we begin, so I wanted to give the audience a little bit of understanding of the book before we began. So this book is basically in an interview format between a journalist, ek patrakar hai, ek sahafi sahab hai, jinka naam Sanjay hai, aur ek mohtarma hai, jo ki central protagonist hai is pure kitab Meghna ke. Needless to say, unka naam Meghna hai. और आज उसी तरीके से कुछ रोल्स आ रहे हैं क्योंकि पहले मैं सहाफी रह चुकी हूँ आई हैव बीन अ जर्नलिस्ट बिफोर सो फॉर टुडे मैं संजय का रोल अदा करने वाली हूँ और देविका जी मेघना बनने वाली हैं सो वेलकम टू दिस शो बाय संजय एंड मेघना एंड देयर वी बिगिन वाह शुरुआत कीजिए सो यू नो देविका जी आई वांट टू आस्क यू अ कपल ऑफ थिंग्स इनफैक्ट मेघना जी So Meghna ji, I wanted to ask you that this book is about a very rooted and like a fire brand. So, you know, very strong female protagonist. So why this name Meghna? Matlab Shirshak Meghna kyun? Aur koi naam kyun nahi? I mean, how did the name Meghna happen? So Meghna, I have met a few people with the same name who have inspired me a lot. मेघना गुलजार एक बहुत अच्छी है पावरफुल डायरेक्टर है एंड पावरफुल स्टोरी टेलर है एंड देयर इज अ फ्रेंड ऑफ माइन मेघना हु हैज वर्कड अ लॉट इन द सोशल सर्विस एरिया एंड शी इज हेल्पिंग टू एम्पावर विमेन एंड मेघना एज सच आई थॉट सी मेघना डजंट साउंड वेरी ऑर्थोडॉक्स And it doesn't sound even very modern. So it is somewhere in between. Right. So it is a mix of contemporary. Right. So it is a contemporary name, which can fit in right. both, which can fit in both the ages. So that's why I chose Meghna. Yeah. Say. So Meghna, many jaanti hu ki aap kitna jaanti hu Devika ji is vishay mein. But aapko bata de ki Meghna ek nadi ki bhi naam hai. Kya aap jaanti hu is baare mein? नहीं ये नहीं जानती थी मैं ओके सो इट्स बेसिकली अ रिवर व्हिच फ्लोज इन बांग्लादेश ओके सो इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट रिवर इट्स अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रिवर मेघना तो आप इसके बारे में विकिपीडिया पे पढ़िएगा इट्स कनेक्टेड टू द गंगा माँ गंगा से जुड़ी है सो मेघना इज अ वेरी इंपॉर्टेंट रिवर इन बांग्लादेश ओके और इस बात पे मुझे जगजीत सिंह साहब की गाई हुई एक गजल की कुछ पंक्तियां याद आ गई हैं जो मैं आपके सामने जरूर कहना चाहूंगी क्योंकि वो आपके प्रोटैगनिस्ट से ही जुड़ी हुई लाइनें हैं शुक्रिया तो वो यूं है कि हम भी दरिया है क्योंकि मेघना एक नदी के नाम है हम भी दरिया है हमें अपना हुनर मालूम है हम भी दरिया है हमें अपना हुनर मालूम है जिस तरफ भी चल पड़ेंगे रास्ता हो जाएगा And this is exactly what your protagonist is all about. Yes. A very क्योंकि आपने जब protagonist को introduce किया था, तो आप बता रही थी किताब में कि वो एक बहुत सुलझी हुई, समझी हुई महिला है, जो अपने संस्कारों की तरफ संपन्न है. She is dedicated to her
you know, her ideals. And thereafter, she becomes a firebrand, and you know. So, would you like to talk about the protagonist a bit? हमें मेघना से तो मिलवाइए. तो मेघना, मेघना एक कलाकार है, एक रंगकर्मी है. उन्होंने बहुत सारे नाटकों में काम किया है और अपने नाटकों के द्वारा बहुत सारे मैसेजेस उन्होंने स्प्रेड किए हैं. और रंगमंच एक ऐसी जगह है जहाँ पे वो अपनी जिंदगी जीती थी और जिसने उसको अपनी अपने आप से पहचान करवाई. तो रंगमंच की दुनिया उसके लिए अपने आप को परखने की एक दुनिया थी. और पर वो बहुत, जैसे आपने कहा, वो बहुत संभली हुई, सुलझी हुई थी अपनी जिंदगी में कि उसे करना क्या है, उसे करना क्या है. वो निश्चित थी कि वो हम अपने आदर्शों को कभी नहीं छोड़ेगी, अपने मूल्यों को कभी नहीं छोड़ेगी, पर अपने सपनों के तरफ आगे बढ़ती जाएगी. राइट. तो यही मेघना का परिचय है. क्योंकि आपने जिस तरीके से मेघना के यू नो का वर्णन किया है, वो छोटी छोटी बातों का आपने जो उल्लेख किया है, और ये मैं इसलिए ऑडियंस को बताना चाहती हूँ क्योंकि ये कोई फुल लेंथ नॉवल नहीं है, इट्स अ नोवेला. सो बहुत कमती शब्दों में देविका जी ने जिस प्रकार मेघना में रंग भरे हैं वो वाकई काबिले तारीफ है. और इस चीज को मैं 50 बार कहने के लिए तैयार हूं. धन्यवाद. क्योंकि आपने ना सिर्फ आपने मेघना में, आपने जैसे चित्र में रंग भर देते हैं और एक आदमी या एक औरत या एक जानवर या जीव उभर के आता है, उस तरीके से सिर्फ मेघना नहीं उभर के आए, आप देखिए आपके दूसरे पात्र भी उस तरीके से उभर के आए. सो अमेजिंग. आई मीन नोवेला में इतना डिटेल्स डालना is not ordinary. Thank you. It's not ordinary. Thank you so much. अब मैं आपके पेज नंबर 23 पे आती हूँ. ऑडियंस में जिस किसी के भी पास ये किताब हो तो अगर आप पेज नंबर 23 खोल सके इस किताब की, तो वहां लिखा है देविका जी ने बेखूबी, क्या बीते पलों के पन्नों को एक अनजान व्यक्ति के सामने पढ़ना ठीक होगा? क्या किसी अनजान व्यक्ति को अपनी जिंदगी विस्तार में बताना आसान है? और यही चीज मैं आज आपसे पूछना चाहती हूँ देविका जी, कि आपसे मेरी मुलाकात तो कुछ चंद लम्हों की, और आज आप एक अजनबी के साथ ही बैठी हैं, आपकी बातें हो रही हैं, तो क्या अब जो क्वेश्चंस मैं आपसे पूछने वाली हूँ वो आप क्या उन क्वेश्चंस के लिए तैयार है? क्या आपके लिए भी इजी होगा अपने आप को खोलना? बहुत अच्छा सवाल पूछा है और मुझे आपके प्रश्न पूछने का ढंग अच्छा लग रहा है. तो मैं ये कहूंगी कि मेरे अंदर मेरे जीवन का कोई भी पड़ाव छुपा हुआ नहीं है. मेरे सारे करीबी दोस्त जानते हैं और मैं और मुझे अपने जीवन के बारे में शेयर करने में अगर कोई जानने की इच्छा रखता है तो मुझे उसके साथ शेयर करने में प्रॉब्लम नहीं होती. तो आप मुझे बहुत मजा आएगा आपके साथ, मुझे बहुत मजा आएगा आपके साथ बातचीत करने में. तो फिर मैं बेझिझक आपसे क्वेश्चंस पूछती हूँ. पूछिए. सो देविका जी उर्फ मेघना जी, ये जो आपकी प्यारी सी फीमेल प्रोटैगनिस्ट है हमारी फायर ब्रांड मेघना साहिबा, सो क्योंकि आपने भी रंगमंच से दोस्ती रखी है और बहुत गहराई से रखी है, वही चीज हम मेघना में भी देखते हैं देविका जी, तो क्या मैं इसे आपकी एक छोटी सी लघु ऑटोबायोग्राफी कह सकती हूँ, या आप किस तरीके से इस बुक को इंट्रोड्यूस करना चाहेंगी ऑडियंस? मैं ये कहना चाहूंगी कि मैंने जो भी रंगमंच से सीखा है, पहले मैं दर्शकों को बता दूं कि मैं पिछले 15 सालों से रंगमंच से जुड़ी हुई हूँ. मैंने करीब 400 से ऊपर शोज किए हैं
और जैसा कि इंट्रोडक्शन में मोना जी ने भी कहा था कि मुझे शॉर्ट फिल्म के लिए नेशनल अवार्ड भी मिला है, तो एक्टिंग एंड थिएटर इज लाइक एन इनसेपरेबल पार्ट ऑफ मी। तो मैं ये कहना चाहूंगी कि रंगमंच से जुड़े जो भी बातें हैं वो मेरी पर्सनल लर्निंग है। बाकी की जो फिक्शन स्टोरी है वो सही नहीं है। तो स्टोरीज आर फिक्शन बट द एस्पेक्ट्स रिलेटेड टू थिएटर आर माय लेसंस दैट आई हैव लर्न्ड। आर योर लेसंस सो आप ये कहना चाहती हैं कि जो इसमें जो छोटी लघु कहानियां हैं और जो पात्र जुड़े हुए हैं जैसे कि मनोज जी, प्रतीक जी, वो पात्र जो है वो फिक्शनल पात्र है और बाकी जो रंगमंच से जुड़ी जो घटनाएं हैं वो आपकी निजी जिंदगी से ताल्लुकात रखती हैं। हाँ जी हाँ। तो मुझे एक चीज बताइए कि मैं बहुत उत्सुक हूँ ये जानने के लिए, क्योंकि ये नोवेला है तो इसको तो इतना फुल लेंथ बुक होना चाहिए था। देविका जी, इट्स बीन वेरी वेल रिटन। मैं आपसे एक चीज पूछना चाहती हूँ कि मुझे ये समझाइए कि आप हाइपोथेटिकली ये पकड़ लीजिए कि ये किताब अभी जिंदा है, ये पात्र अभी जिंदा है, तो नोवेला खत्म होने के बाद मैं क्या सोचूं कि मनोज के साथ और प्रतीक के साथ किताब खत्म होने के बाद क्या हुआ? अगर ये कहानी आगे बढ़ती तो मनोज जी और प्रतीक जी के साथ क्या होता? तो मनोज का तो चैप्टर पहले ही खत्म हो गया था। मनोज को तो वो छोड़ के आई थी बहुत लोगों ने। बट मनोज जी आपको फिर भी फोन कर रहे थे ना? हाँ, मनोज फोन कर रहे थे तो वो कैसे रिएक्ट करेगी उसके मतलब वो क्या मनोज के पास वापस जाना चाहेगी या नहीं, या बिकॉज प्रतीक तो ऑलरेडी स्वाति के साथ, प्रतीक ने ऑलरेडी बता दिया कि वो किसी और में इंटरेस्टेड है, तो और वो और देखिए मैं ये समझती हूँ हम मनुष्य एक थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग और एम्पथी होनी चाहिए। अगर कोई इंसान किसी और को प्यार करता है, आप उतना सेल्फिश नहीं हो सकते कि आप उसे अपने लिए चाहें। और ये भी गलत होगा कि जिसने आपके सम्मान को ठेस पहुंचाया है, जैसे मनोज ने मेघना के सम्मान को ठेस पहुंचाया था, मुझे नहीं लगता जो आपको ठेस पहुंचाए, आपके सम्मान को ठेस पहुंचाए, आपको उसके पास वापस नहीं जाना चाहिए। मुझे ये लगता है, ये मेरा पर्सनल बिलीफ है। तो मुझे ये लगता है कि अगर मनोज और प्रतीक को वो छोड़ चुकी है पर प्रतीक के यादों के सहारे वो जी रही है, क्योंकि प्यार को भुलाना इतना आसान नहीं है। आप किसी से अगर शिद्दत से प्यार करते हैं तो आप उसे भुला नहीं सकते, उसकी यादें कहीं ना कहीं रहती है। तो ये भी थोड़ा अन्याय हो जाता है अगर आप किसी और के साथ रिश्ते में बन जाते हो, क्योंकि आपने जिससे पहले प्यार किया है आप उसकी यादों को भुला नहीं सकते। और कहीं ना कहीं ऐसा होता है कि हम उस इंसान को किसी और इंसान में ढूंढते हैं। नहीं, सही बात। मैं एकदम आपके बात से मैं एकदम सहमत हूँ, ये आपने एकदम सही कहा। तो इसलिए उसका जो अकेले रहने का निर्णय है वो मैं मानती हूँ बहुत सही है, क्योंकि इस हिसाब से आप ये भी नहीं कर रहे कि जो आपका प्रताड़क है आप उससे उसके साथ भी नहीं जा रहे, और अगर आपने सच में प्यार किया है तो उसकी खुशी आपकी खुशी होनी चाहिए। तो नहीं, आई एग्री। ये इस पूरे वन साइडेड लव को, इस पूरे अनरिक्वेटेड लव को देविका जी आपने बहुत बेखूबी सामने रखा है, और वो भी आपने ये सिर्फ 3 लाइनों में कहा कि प्यार का मतलब उसे हासिल करना नहीं होता। सो यू नो, वैसे कहने के लिए सिर्फ 3 पंक्तियां। तो इसीलिए आपका शायद ये चॉइस नोवेला लिखने का शायद इसीलिए ठीक था, क्योंकि आप बहुत कम शब्दों का चयन करके आपने जो प्रस्तुति की है वो बेहद उम्दा, बेहद उम्दा। क्योंकि जब मैं आपकी किताब पढ़ रही थी ना देविका जी, तो भी बहुत सारे इश्यूज सामने आए। मैं ऑडियंस से भी बताना चाहूंगी
कि ये जो पूरी नोवेला है इसमें बहुत इश्यूज है। जब ये नोवेला खुलती है, क्योंकि मैं इन काफी सारे मुद्दों से आइडेंटिफाई कर पा रही थी, तो यू नो सबसे पहला मुद्दा है द इंटेलेक्चुअल ब्रिगेड का, जिनको हम बोलेंगे बुद्धिजीवी। तो एक तो बुद्धिजीवी का वर्णन इन्होंने बेखूबी किया है, उसके बाद इन्होंने मेघना का एक ट्रांजिशन दिखाया है कि एक आदर्शों के टाइटरोप पे चलती हुई लड़की जो अपने पिता के आवाज से सहम जाती थी, उसने कैसे आगे बढ़ के अपने फ्यूचर को तराशा, अपने डिसीजंस अपने हाथ में लिए। वो छोटे छोटे बातों पे खुश हो रही थी कि उसे स्टूडियो के बगल में हॉस्टल मिल गई है, छोटी छोटी चीजों के लिए वो अपनी पीठ थपथपा रही थी क्योंकि वो खुद को इनकरेज कर रही थी। उसके बाद आप देखेंगे कि एक मुद्दा आता है अनरिक्विटेड लव का, जहां पर जिसने जिसको मेघना ने चाहा वो किसी और को चाहते थे, और मेघना ने बहुत मेच्योरिटी के साथ इस बात में अपने आप को संभाला। तो एक पूरा एक अनरिक्विटेड लव का एक किस्सा उभर के आता है सामने, क्योंकि इस बात के लिए आप बहुत मेच्योरिटी चाहिए, यू नीड अ लॉट ऑफ मेच्योरिटी। उसके बाद आप देखेंगे कि एक पूरा थिएटर का पूरा फ्लेवर उभर के आता, जहां पर देविका जी ने हमें नवरस जैसे टेक्निकल चीजों के बारे में भी बताया है, एक ऑडियंस को रूबरू किया है इन्होंने कि यू नो हमें थिएटर में इनिशिएट कर रही हूं जैसे, क्योंकि इतना गहराई भरा आपका एक पूरा संपूर्ण अंडरस्टैंडिंग, एक पूरा अप्रिसिएशन जो सामने आया है वो भी कोई ऑर्डिनरी नहीं है। मुझे पढ़ के बहुत मजा आया क्योंकि मैं थिएटर में रुचि रखती हूं। उसके बाद जो मजेदार बात है देविका जी की किताब मेघना की, वो है इनकी पोइट्री। इनकी पोइट्री पढ़ने बनती है, जो भी हम लोग पढ़ के सुनाएंगे, देविका जी आपको पढ़ के सुनाएंगे। तो आप राइटर कितनी है, आप थिएटर से कितनी जुड़ी हुई है, या आप पोएट है, इन तीनों प्रोफेशंस के बीच में या इन तीनों कलाओं के बीच में, एज अ पोएट, एज एन ऑथर राइटर, एज अ थिएटर पर्सन, आप अपने आप को कितना परसेंट देना चाहोगे, 33, 33, 33 या कम बेसिक? तो मैं अपने आप को आर्टिस्ट मानती हूँ, क्रिएटिव आर्टिस्ट मानती हूँ, जिसको हर किस्म का आर्ट फॉर्म अच्छा लगता है। मैं म्यूजिक में भी रुचि रखती हूँ और गाना भी गाती हूँ, और गाना भी गाती हूँ मतलब मैंने रविंद्र संगीत भी सीखा हुआ है। Wonderful. तो I have been trained in Rabindra Sangeet and Hindustani classical and I मुझे आर्ट से बहुत प्रेम है। आई लव आर्ट्स, आई एम एन आर्टिस्ट फ्रॉम द कोर, और मुझे कोई भी आर्ट फॉर्म बहुत अच्छी लगती है। और अगर आप मेरे को डिवाइड करने को बोलेंगे तो मैं बोलूंगी थिएटर एक्टर, द एक्टर इन मी इज 40%, 40% एक्टिंग, 30% ऑफ राइटिंग एंड 30% अदर फॉर्म्स ऑफ आर्ट। राइट। नो, थैंक यू सो मच। बट मुझे आपकी पोइट्री बहुत पसंद आई। थैंक यू। और ऐसा मेरी आपसे चर्चा में आप मुझे पता चला था कि पोइट्री देविका जी पहले आई थी, हाँ, और प्रोज बाद में जुड़ा था, हाँ, मुझे ठीक याद है ना देविका जी? हाँ जी। तो कि पोइट्री पहले आई थी और प्रोज बाद में आया था। हाँ। तो मैंने लिखना 13 साल की उम्र में शुरू किया। मैंने अपनी शुरू लिखने बाकी, हाँ, बाकी आप 13 साल की उम्र से लिख रही हैं? एट द एज ऑफ 13 मैंने अपनी पहली कविता लिखी, वो हिंदुस्तान टाइम्स में पब्लिश भी हुई, लोगों को बहुत अच्छी लगी। एंड सिंस देन, एंड मैं अगर बोलूं, मैं बचपन से ही बहुत ऑब्जर्वेंट थी, और मैंने अपना पहला स्टेज परफॉर्मेंस 3 साल की उम्र में किया था, जब मैं ट्रैफिक लाइट बनी थी। फैंसी ड्रेस कॉम्पिटिशन में मैं ट्रैफिक लाइट बनी थी। तो तब से मैं, मुझे स्टेज से बहुत जुड़ाव स्टेज से बहुत जुड़ाव था मेरा, जुड़ गई। और बोलते हैं स्टेज इज वेरी इन्फेक्शियस,
बिकॉज दैट पब्लिक जब ऑडियंस अपलोड जब ऑडियंस ताली बजाती है वो नशा अलग है, वो जब तक आप एक्सपीरियंस नहीं करते हो आपको और हम समझा नहीं सकते कि what is that happiness, you reach some other level. तो उसके बाद मैंने बहुत सारी बुक्स पढ़ी, मैं कविताएं पढ़ती थी ज्यादा एंड आई वॉज एन एविड रीडर ऑफ साइकोलॉजी. तो और मुझे ना और पता नहीं, मेरी मम्मी शायरी करती है, गजल गाती है, गजल लिखती भी है. अच्छा अच्छा अच्छा. तो राइटिंग का राइटिंग आई थिंक द राइटिंग जीनी, मैं राइटिंग जीनी बुलाती हूँ, द राइटिंग जीनी हैज बीन ब्लेसिंग अस फ्रॉम माय मैटरनल साइड. लाइक माय ग्रैंडमदर आल्सो यूज्ड टू राइट, माय मदर यूज्ड टू राइट. ओके वंडरफुल. एंड आई आल्सो गॉट दैट ऑब्जर्वेशन पावर. तो खून में हमारी नस्ल में है, हमारे नस्ल में है लिखना. तो लिखना नस्ल में है. हाँ बताइए, नस्ल में है, हमारे खून में है भाई, खून में दौड़ती है शायरी. तो हमारे खून में दौड़ती है. सो तो 13 एट द एज ऑफ 13 आई स्टार्टेड राइटिंग. मैंने कारगिल पे कविता लिखी, तब कारगिल वॉर हुआ था. कारगिल पे? अरे वाह. तो दैट वाज माय फर्स्ट पोएम व्हिच वाज पब्लिश्ड. एंड उसके बाद मैं थोड़ा थोड़ा लिखने लगी ऑन डिफरेंट टॉपिक्स. और तब भी ऐसा था कि एवरीबडी यूज टू रीड माई राइटिंग एंड से कि तुम कम शब्दों में बहुत डीप मीनिंग समझाती हो. तभी से राइट. तो तब से जो स्टार्ट हुआ है वो सिलसिला अभी तक चल रहा है. मैंने लॉकडाउन में भी बहुत सारी कविताएं लिखी हैं अबाउट द लॉकडाउन एंड आई और मैं क्या है, इट राइटिंग इज अ फॉर्म ऑफ थेरेपी फॉर मी. तो इवन सो आई वाज अ कीन ऑब्जर्वर फ्रॉम माय यंग डेज. तो मुझे पता नहीं, लाइक आई हैव रिटन ऑन आई यूज्ड टू फैंटेसाइज ओल्ड एज एट दैट टाइम. तो मैंने ओल्ड एज पे भी लिखा है, मैंने पेरेंट्स पे लिखा है, मैंने रिलेशनशिप पे लिखा है. फिर 2016 में मैं दिल्ली में थी और जैसा होता है हम 25 साल के ऊपर जब हो जाते हैं लड़कियां, तब क्या एक ही माँ बाप का एक ही टेंशन होता है कि शादी कब होगी. एंड व्हेनेवर अ ग्रुप ऑफ गर्ल्स और विमेन मीट, अनमैरिड विमेन, देन द वन टॉपिक दैट हैज टू बी डिस्कस्ड इज यार तेरे घर में शादी के बारे में बात कर रहे हैं क्या. True. So all those conversations gave me the motivation to write Seven Vows of Marriage. वो अभी फिलहाल Kindle पे available है. अच्छा. The Kindle format is available, the second edition. क्या यहाँ पर comments पे क्या आप एक तकल्लुफ कर पाएंगी? क्या आप comments पे वो उसका link डाल पाएंगी या उसका नाम डाल पाएंगी? हाँ. कैसे ढूंढे? अभी लिख दीजिए. अभी डाल दीजिए. हाँ, मैं बुक का लिंक डाल देती हूँ ताकि लोग मैं सिंगल हूँ एक्चुअली. हाँ हाँ कोई बात नहीं. तो मुझे तो पढ़ना ही चाहिए. अरे नहीं ऐसा कुछ नहीं है. आप मेरे लिए डाल दीजिए. ठीक है, मैं डाल देती हूँ. उसके बाद प्लीज then people liked a lot. Many married women said that ऐसी बातें आपने लिखी है जो हम कहना चाहते हैं पर कह नहीं सकते. सही बात है. आपने उन इमोशंस को दर्शाया है. तो मैंने कहा ठीक है, अच्छी बात है, अगर लोगों को अच्छी लग रही है तो ठीक है, फिर मैं लिखती हूँ. फिर मैंने 2016 की बात है. मैंने क्या किया कि 2016 में फिर एक सेकेंड हाँ 2016 में मैं बहुत सारे न्यूज रिपोर्ट देने लगी जहाँ पे सुइसाइड का मेंटल हेल्थ के रिलेटेड बहुत सारे न्यूज छपने लगे. एंड आई थॉट ऑफ डूइंग माई रिसर्च
on that because since I was an avid reader of psychology, मुझे ऐसा लगा कि भाई इतना स्ट्रेस लेवल क्यों है इंडिया में. तो उसका रिसर्च करते करते मैंने माइंड गेम लिखा. उसके बाद आ गई मैं मेघना पे. माइंड गेम बहुत अच्छी चली. फिर मेरे को देन वन डे आई वॉज रिफ्लेक्टिंग ऑन माई थिएटर जर्नी एंड दैट्स वेयर द आइडिया फॉर ऑफ writing a book based on a theater artist as a protagonist. And I had written a lot of poems by then. So, मैंने करी जितने भी poems हैं featured in the book, उतने सारे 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 मैंने लिख लिए थे तब तक. बस तो मेरे को यही था कि ठीक है अभी एक काम करते हैं. अभी सिर्फ poems, poetry book में नहीं publish करना चाहती थी, खाली poetry. So that's why I wove a story around it. तो पहले poems लिखी थी, उसके बाद story तैयार हुई. बेहतरीन, बहुत उम्दा, बेहतरीन. तो मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहती थी. हाँ कि अभी आपने हम सभी को बताया कि आप real life में एक traffic light बनी थी. हाँ है ना. हाँ तो मैं पूछना चाहती थी कि इस किताब में शायद आप पेड़ बनी थी. हाँ है ना. हाँ अब बताना हाँ. चाहेंगी ऑडियंस को फिर क्या हुआ, मतलब ये ट्रैफिक लाइट से लेकर के पेड़, ये काफी इंटरेस्टिंग है. तो पेड़ का एक्चुअली एक्सपीरियंस मैंने किया है. एक छोटा अच्छा, बताइए. तो एक प्ले था, हमने स्कूल के इंटर स्कूल कॉम्पिटिशन में किया था. जहाँ पे आई वॉज इन आई थिंक 10th और 11th स्टैंडर्ड एट दैट टाइम. अच्छा तो इंटर स्कूल कॉम्पिटिशन के लिए मेरे को पेड़ बनने को कहा था. अब देखो आपसे जब बात कर रही हूँ आपने थोड़ा बहुत अंदाजा लगाया होगा दैट आई एम वेरी टॉकेटिव एंड आई कैनॉट स्टिक टू वन पोजिशन. लाइक पहले मेरे को बहुत प्रॉब्लम था वो कि स्टिक टू स्टे इन वन पोजिशन and stick to one position. Or chup-chap rehna to is like very difficult, was very difficult for me. I was very curious to know. I used to ask a lot of questions. To mere ko kya, to ped banne ka jo experience tha, that was very, it was a big lesson for me. Ki patience kitna kaam karta hai. Patience, discipline. Aapne patience hi ki wahan se, to bahut badi baat hai. टॉकेटिव की है तो हम एक ही जैसे लोग हैं, एक ही जैसे लोग. तो कन्वर्सेशन में अब आप मुझे एक बहुत रोमांचक चीज बताइए. आप मुझे बताइए कि अगर इस किताब पे मानिए एक फिल्म बन रहे हो तो हम किरदार किसे लेंगे. तो मैं किसी भी सुपरस्टार को नहीं लेना चाहूंगी. आजकल के सुपरस्टार में किसी को नहीं लेना चाहूंगी. पर अगर आप पिछले जमाने के 70s के स्टार्स को याद करें, हाँ, मुझे 70s के स्टार्स बहुत पसंद है, बताइए. तो मैं स्मिता पटेल जी को. ओह माय गॉड, आप यू आर अ माइंड रीडर. मैं वाकई बता रही हूँ, यू आर अ माइंड रीडर. क्योंकि ये तो मैंने सोचा था कि मैं स्मिता पाटिल जी को लूंगी. तो आपने मेरे पूरी स्टोरी कर लिया. सो आई वाज थिंकिंग ऑफ स्मिता पाटिल एज मेघना एंड अमोल पालेकर एज संजय. वंडरफुल. और फिर बाकियों का क्या होता. बाकी मनोज और प्रतीक कोई भी बन सकता है, वो तो ठीक है. प्रतीक इज एन इंटेंस कैरेक्टर. प्रतीक इंटेंस है. प्रतीक आई वुड हैव थॉट अबाउट एक एक्टर थे वो घर के घर मूवी के जो एक्टर फारूक साहब दूसरे जो थे. आई डोंट रिमेम्बर. हाँ फारूक शेख इज आल्सो गुड. या फारूक शेख वुड हैव बीन अ गुड चॉइस फॉर दिस. फारूक शेख इज गुड फॉर प्रतीक. और स्वाति के लिए मैंने पता है क्या सोचा था. हाँ कौन. मैं सोच रही हूँ कि स्वाति दीप्ति नवल साहिबा बन जाती. हाँ दीप्ति नवल और इवन अनिता राज. अनिता राज इज आल्सो गुड. अनिता राज बन जाती.
अनिदर तो अच्छा ही हो जाता। राइट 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 तो आपने जब इसकी बात छेड़ी ही है तो बहुत लोगों ने इंटरेस्ट दिखाया है फॉर अ शॉर्ट फिल्म अडैप्टेशन ऑन दिस बुक। आई वाज अबाउट टू से द सेम थिंग। सो आई एम थिंकिंग अबाउट इट नाउ। प्रोड्यूसर्स हैव पिच्ड मी, दे वांट टू मेक अ शॉर्ट फिल्म आउट ऑफ इट, बट आई एम अ लिटिल स्केप्टिकल अबाउट, बिकॉज द आर्टिस्ट हैज टू बी रियली गुड इन पोर्ट्रेइंग। तो आर्टिस्ट पे डिपेंड करता है। हाँ नहीं, आई अग्री, आर्टिस्ट पे डिपेंड करता है, बट आई थिंक कि ये आजकल तो इतने मीडियम्स भी आ गए हैं ना फॉर शॉर्ट फिल्म्स, तो बनना तो चाहिए क्योंकि बहुत बेहतरीन मूवी बनेगी। आई एम श्योर अबाउट इट। थैंक यू, थैंक यू। नहीं नहीं, आई एम वेरी श्योर अबाउट इट। आई वांटेड टू टेल यू द सेम थिंग। मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहती थी, छोटी सी दरख्वास्त थी कि क्या आप इस किताब में से, इस नोवेला में से अपनी पसंद की कोई भी एक कविता, कोई भी एक नज्म हमसे शेयर करना चाहेंगे आपके खुद की आवाज में? जरूर, प्लीज प्लीज। तो ये है पेज नंबर 20, जिसके पास किताब है वो पढ़े पेज 20। हाँ। खिड़की पर सिर टिकाकर मेघना बारिश का आनंद लेती है। बारिश की बूंदें बरसती हैं, मानो हजार सवाल पूछती है, क्यों बन रहा है इंसान दानव, खो रहा सीधा सुलझा मानव, अन्याय के खिलाफ हाथ मिलाना, झिझकती विडंबना को अब है मिटाना, प्रेम का रस जीवन में फैलाना, जिंदगी का प्यारा गीत है गाना, लक्ष्य में अगर आए कोई अड़चन, भय या क्रोध में ना हो कभी मन, दृढ़ता से मिलेगा अवश्य कोई रास्ता, सुलझाने जीवन की हर समस्या, दुख तब भी थे हैं और आएंगे, दुख तब भी थे हैं और आएंगे, जीवन का लय ना तोड़ पाएंगे, धरती को बनाना सुंदर ये है प्रण, मानव जाति को साक्षात नमन। और आपको हमारा नमन। बेहद खूबसूरत, बेहद खूबसूरत। आप मेरे लिए एक कविता पढ़ेंगी प्लीज? आप बताइए कौन सा वाला पढूं। पेज नंबर 38। जब आपने ये कहा था कि प्यार करने का मतलब हासिल करना नहीं होता, प्लीज प्लीज आप वो पढ़िए जो तेरी आंखों को पढ़ना सीख लिया। तो ये बहुत ही रोमांटिक है, पढ़िए। इसके बाद इसकी मैंने बहुत लोगों को सुनाया भी है ये कविता, लोगों के आंखों में आंसू आ गए ये पढ़ने के बाद। तो अच्छा ठीक है, मैं कोशिश करूंगी, मेरे आंखों में आंसू आए, वैसे मैं रोज नींद पाती हूँ, मुझमें कोई प्रॉब्लम। प्लीज बताइए। जो तेरी आंखों को पढ़ना सीख लिया, मुस्कुराहट में छिपे गम से हुए रूबरू, मोहब्बत करना हर शख्स की खुशनसीबी नहीं, जिसे मिल जाए उसे खैरात लगे। वाह वाह वाह, जिसे मिल जाए उसे खैरात लगे, सही। कहते हैं इश्क है बड़ा जालिम, कहते हैं इश्क है बड़ा जालिम, फिर भी इंसान उसको तरसता है। मोहब्बत मांगी थी सच्ची और बेपनाह, पर आरजू रह गई अनसुनी, जिंदगी से ना है अब कोई गिला, कोरे कागज में मैंने रंग भर दिया, अब मैंने जीना सीख लिया, खुद से कर ली मोहब्बत बेइंतहा। हैरान क्यों हो देखकर मेरी फिर फितरत, रंग बदलना तो जिंदगी का दस्तूर है, अपने जब बन चले बेगाने तो दुनिया को भला दोष क्यों दे। मैं तुमसे क्या कहूं, अब मेरे पास कहने को कुछ नहीं, मैं तुमसे क्या कहूं, अब मेरे पास कहने को कुछ नहीं, आओ मेरे साथ चलो, कोरे कागज पर जीवन का शेष पड़ाव लिख डालो। वाह, अब मैं क्या कहूं देविका जी, अब मेरे पास कहने को कुछ नहीं,
अब मैं क्या कहूं देविका जी, अब मेरे पास कहने को कुछ नहीं. शुक्रिया, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक यू. और अंत में मैं आपसे एक क्वेश्चन जो पूछना चाहती हूँ, वो थोड़ा सीरियस क्वेश्चन है, तो हम लोग अपनी मुद्रा को थोड़ा सीरियस कर लें. हाँ, सीरियस लग रही हैं आप अब. तो आपने इस किताब में हमें आर्ट, यू नो, थिएटर का एक बहुत बड़ा पहलू समझाया है, वो है नवरस, विच इज वेरी इंटरेस्टिंग, क्योंकि मैं इस विषय में नहीं जानती थी और मैं इस विषय में रुचि रखती हूँ. एंड आई एम श्योर कि हमारे ऑडियंस में से भी बहुत लोग, स्पेशली जो लोग कैलकटा बॉम्बे से जुड़े होंगे जहाँ थिएटर का बहुत ज्यादा प्रचलन है, वो भी इस विषय में जानने के लिए उत्सुक होंगे. क्योंकि जब मैं आपका बायोग्राफी पढ़ रही थी तो उसमें लिखा था कि आप थिएटर ग्रुप से जुड़ी हुई है और उस थिएटर ग्रुप का नाम नवरस है, राइट? तो वो थिएटर ग्रुप का नाम नवरस यहाँ पर आता है, उसको उसका मेंशन कहीं आपने किया है, तो बताइए ना उसके बारे में कुछ, अपने थिएटर ग्रुप के बारे में, नवरस के बारे में. तो मैं यहाँ पे एक यूथ थिएटर ग्रुप, हैदराबाद में यूथ थिएटर ग्रुप नवरस के साथ जुड़ी हुई हूँ. ये नेशन फ्रॉग बीट एक ग्रुप है, क्रिएटिव हाउस है, उसका डिपार्टमेंट है. हम लोग क्या कहते हैं कि देखिए, हम बहुत सारे, देखिए जब हम 18 से 25 की उम्र में, हमारे उतने ज्यादा दायित्व नहीं होते और हम अपने आर्टिस्टिक स्किल्स को ज्यादा प्रमोट कर सकते हैं या कुछ नया सीख सकते हैं. और मैं समझती हूँ सब में कुछ ना कुछ कला होती है, एवरीबॉडी इज एन आर्टिस्ट. पर अगर हम उसमें ज्यादा वर्क नहीं करते, काम नहीं करते, वो आर्ट चली जाती है और कहीं ना कहीं छिप जाती है और हम इस जिंदगी के भागदौड़ में बहुत कहीं खो जाते हैं. तो इसलिए ये क्रिएटिव हाउस जो है, नवरस जो है, नवरस ग्रुप हैदराबाद के यूथ में ये मैसेज प्रमोट करना चाहता है कि भाई आप थिएटर करें, क्योंकि थिएटर इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ म्यूजिक, डांस, एक्टिंग एंड इट हेल्प्स यू एक्सप्लोर एज अ पर्सन. आप अपने बारे में बहुत कुछ जान पाएंगे जब आप नवरसों के बारे में पढ़ेंगे, जब आप नौ रसों के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि नौ रस और कुछ भी नहीं है, हमारी भावनाएं हैं. हम सेल्फ रिफ्लेक्शन सीखते हैं, सेल्फ अवेयरनेस सीखते हैं, पर्सनालिटी डेवलपमेंट सीखते हैं, हम ये जान पाते हैं कि हमारी मानसिकता कैसी है जब हम थिएटर करते हैं. क्योंकि मैंने करीब 15 साल तक जितने भी चरित्रों का चयन किया है, मुझे हर पात्र से कुछ ना कुछ सीखने को मिला है. और मैंने ये देखा है कि हर पात्र ने मेरे जिंदगी में बहुत कुछ कंट्रीब्यूट किया है. मैं ये भी मानती हूँ कि हर डायरेक्टर का मेरे जिंदगी में बहुत कुछ कंट्रीब्यूशन है. मैं ये मानती हूँ कि बिकॉज ऑल माय डायरेक्टर्स, आई हैव बीन वेरी ग्रेटफुल टू ऑल माय डायरेक्टर्स एंड आई थैंक ऑल माय डायरेक्टर्स जिन्होंने मेरे पोटेंशियल को टेस्ट किया, मुझे मुझ में वो कॉन्फिडेंस दिखाया कि मैं वो रोल कर सकूंगी. मैं अभी की बात करती हूँ, फिलहाल ही दिसंबर में मैंने नटोत्सव किया निशुंबिता बैले एंड थिएटर ग्रुप के, निशुंबिता स्कूल ऑफ ड्रामा. तो हमारा एक हफ्ते का प्ले सीरीज ऑफ प्लेस था, उसमें मैंने दो शोज किए. एक नाटक में मैंने काम किया, वो है विजय तेंदुलकर साहब की खामोश अदालत जारी है. उसमें मैंने मिसेस काशीकर का रोल किया, हु इज अ टिपिकल आंटी टाइप ऑफ वुमन हु क्रिटिसाइज विमेन हु आर लिविंग देयर लाइफ ऑन देयर ओन टर्म्स एंड हु वांट्स विमेन टू बी अंडर कंट्रोल. तो मेरे लिए वो पात्र, वो चरित्र करना बहुत ही मुश्किल था, बिकॉज मैं आई माई सेल्फ इन माई रियल लाइफ आई एम वेरी इंडिपेंडेंट एंड आई हैड टू प्ले आउट अ रोल विच इज एग्जैक्टली अपोजिट टू माई बेसिक नेचर. तो इस तरह के रोल्स जब मिलते हैं, आपको अपने बायस के बारे में पता चलता है. मैंने बहुत सीखा उस रोल से कि
हो सकता है मैं अपने आप को सही समझूं, पर दुनिया कैसे देखती है मुझे वो समझने का मौका मिला मुझे इस रोल से। तो ऐसा ऐसे बहुत सारे लेसन्स मैंने सीखे हैं, जिंदगी के पाठ मुझे थिएटर ने बहुत सिखाए हैं। तो मैं यही लोग दर्शकों से यही कहना चाहूंगी कि आप आर्ट को छोड़िए मत, आर्ट को पकड़े रखिए, जो भी आर्ट फॉर्म है आप उसे परस्यू कीजिए, बिकॉज आर्ट गिव्स यू होल ऑलराउंड डेवलपमेंट। आप ठीक है, आपने एजुकेशन की है, आपने डिग्री हासिल की है, आप कहीं नौकरी कर रहे हैं, 9 से 5 की नौकरी कर रहे हैं, दैट इज वन एस्पेक्ट ऑफ योर लाइफ, बट इफ यू वॉन्ट टू डेवलप योर पर्सनैलिटी और यू वॉन्ट टू बिकम अ बेटर वर्जन ऑफ योर सेल्फ, आर्ट विल गिव यू द राइट प्लेटफॉर्म। No, very, very well, very well said, very well emoted, very well stitched. बहुत मजा आया सुन करके कि हमें अपने आप से रूबरू कराती है थिएटर, और स्पेशली आज के जमाने में जिस सेल्फ एक्सप्रेशन की आप बात कर रहे हैं वो बहुत जरूरी भी है देविका जी, बिकॉज लोग ना डिप्रेशन से जूझ रहे हैं। अगर उन्हें थिएटर जैसे प्लेटफॉर्म्स मिलेंगे जहां वो अपने आप से मिल पाएंगे, जहां वो लोगों के सामने आ पाएंगे, तो आई थिंक इट्स गोइंग टू बी अ वेरी बिग मूवमेंट। और मोना जी भी हमारे साथ जुड़ गई हैं। थैंक यू सो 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 मच। आई कांट टेल यू व्हाटएवर अ लिटिल ऑफ द हिंदी आई अंडरस्टूड, आई वाज टोटली एंगेज्ड, एनग्रॉस्ड। रुचिता, यू आर अ सुपर्ब मॉडरेटर। दिस इज द आई थिंक दिस इज द फर्स्ट टाइम आई एम हियरिंग मॉडरेटर सेशन। यू ब्रॉट आउट द बेस्ट इन द ऑथर। आई लव द वे यू स्पीक, यू एक्सप्रेस, यू शेयर। एंड देविका, ऑफ कोर्स आई हैव हर्ड यू सो मेनी टाइम्स, यू बोथ ऑफ यू एंथ्रॉल्ड द ऑडियंस। देयर हैव बीन सेवरल कॉम्प्लीमेंट्री कमेंट्स about your discussion. So a huge congratulations from Ahava Readers and Writers Club and from the audience, and wish you both a lot of success and all the very best. Thank you so, so much. Thank you, Mona, for the platform. It meant a lot. Because we really enjoyed, you know. Mujhe toh bahut maza aaya. धन्यवाद रुचिता जी, आपने बहुत बहुत उम्दा कॉन्वर्सेशन किया और मुझे बहुत पसंद आया। एंड आई रियली लाइक टॉकिंग टू यू, इट वाज नॉट लाइक मीटिंग अ स्ट्रेंजर लाइक यू सेड, इट वाज अ वंडरफुल कॉन्वर्सेशन, वंडरफुल एंगेजिंग कॉन्वर्सेशन। एंड रुचिता, सीरियसली यू शुड डू दिस मोर ऑफ्टन, यू आर नेचुरल एंड यू आर गिफ्टेड। थैंक यू सो मच वंस अगेन टू बोथ ऑफ यू। थैंक यू Thank you. Thank you, audience. Bye.